الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير أحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر إن الدين عند الله الإسلام وقال في مقام آخر ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال في مقام آخر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا معزز السامعين حاضرين الجمعة زندہ دل بزرگوں شیر دل نوجوان بھائیوں ممتا سے لبریز نرم دل اسلامی ماں اور بہنوں تمام قسم کی تعریفات حمد و ستائش عظمتوں کی بیائی تعریف و توصیف تحمید و تقدیس اس خالق کائنات مالک ارض و سما کا مدد دینے کی سزا کے لیے ہے جو ہم تمام انسانوں کا اور کائنات کی ذرہ ذرہ چیزوں کا مالک مربی اور پالنہار ہے بے شمار درود و سلام ہو اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ کا جس کا نام ہے نامیس نگرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جنہوں نے دنیا کے اندر آ کر حق کو باطل سے نور کو تاریکی سے اور گمراہی کو ہدایت کو گمراہی سے چھانٹ کر نمایاں اور وعدے کر دیا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد معزز سامعین اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اور اس کی توفیق سے آج ہم اور آپ آج جمعہ کے دن سید الایام جسے کہا جاتا ہے آج اللہ کے بارگاہ میں جمع ہوئے مقصد یہ ہے کہ ہم کچھ دیر قرآن و سنت کی باتوں کو سنیں گے اور قرآن و سنت کی انمول باتوں کو سن کر
अपनी जिंदगी के अंदर एक इंकलाब पैदा करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मौजूदा सामने आज का मौजू बड़ा ही अहम और हसास मौजू है जिसकी हम सबको जरूरत है और जिसके बारे में जानना इसलिए भी अहम है कि हम जिस माशरे और समाज में रहते हैं उस माशरे और समाज में हमारे बिरादरान वतन गैर मुस्लिम भाई भी रहते हैं। अगर वो हमसे सवाल कर बैठे तो हम उसको क्या जवाब देंगे? इंशाअल्लाह अजीज आज के इस खुतबे जुमा में हम आपको बताने की कोशिश करेंगे किस तरह आपको जवाब देना है, सामने वाले को मुतमईन कैसे करना है। इसीलिए कोई शायर कहता है कि उठ की अब बज़्म जहां का और ही अंदाज है, उठ की अब बज़्म जहां का और ही अंदाज है, मगरिब व मशरिक में तेरे दौर का आवाज है। इस्लाम जमाने में मिटने को नहीं आया, इस्लाम की सदा दुनिया को सुना देंगे। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, जितना ही दबाएंगे उतना ही उभरेगा। बिरादरान इस्लाम, मेरी माँ और बहनों, यूं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम इंसानों पर बेशुमार इनामात और एहसान किए हैं और उन तमाम नेमतों में उन तमाम अपने इनामात में सबसे अजीम नेमत जो हमें दी है वो नेमत इस्लाम है, वो दौलत इस्लाम है। अल्लाह ने इस्लाम की दौलत से हमें माला माल करके, इस्लाम की दौलत से सरफराज करके हम पर एक अजीम एहसान किया है। याद रखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम पर जो इनामात किए हैं, ये हाथ अल्लाह की दी हुई नेमत है, ये आंख जिससे हम और आप देखते हैं ये अल्लाह की दी हुई नेमत है, ये पैर जिससे हम और आप चलते हैं ये अल्लाह की दी हुई नेमत है, ये जुबान जिससे हम गुफ्तगू कर रहे हैं, अपने माफी जमीन को अदा करते हैं, ये अल्लाह की दी हुई नेमत है। लेकिन याद रखो मेरे भाइयों, अगर इन तमाम नेमतों का सही इस्तेमाल हमने किया तो इंशाअल्लाह अजीज ये तमाम नेमतें हमारे लिए बाइस रहमत बन सकती हैं। लेकिन अगर हमने इन तमाम नेमतों का गलत इस्तेमाल किया, हमने हाथ का गलत इस्तेमाल किया, पैर का गलत इस्तेमाल किया, आंख का गलत इस्तेमाल किया, जुबान का गलत इस्तेमाल किया, तो ये नेमतें जहां हमारे लिए बाइस रहमत बननी थी वही ये नेमतें हमारे लिए बाइस जहन्नम बन जाएगी। और याद रखिए कुरान करीम कहता है कि जब मैदान महशर कायम होगा, मैदान महशर में अल्लाह रब्बुल आलमीन जब अपना फरमान बंदे का हिसाब और किताब लेगा और जब अपना फरमान बंदे का हिसाब और किताब लेने के लिए बुलाएगा तो क्या कहेगा? उसके सामने तमाम की तमाम उसकी बुराइयों को, तमाम की तमाम मुजरिमीन उसके जुर्म को अल्लाह रब्बुल आलमीन सामने रख देगा। और कुरान कहता है को बचा लेते हो, एक दूसरे पर जुल्म करके अपने आप को बचा
रखो जब कल क़यामत कायम होगी ऐसे वक्त में ऐसे दौर में अल्लाह के सामने आप झूठ बोलकर बच नहीं सकते हो। ये भी कुरान कहता है इंसान झूठ किसे बोलता है, जुबान से बोलता है, इंसान मुकद्दा किसे, इस इंसान इनकार किसे करता है, जुबान से करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जुबान को ताना लगा देगा, जुबान को बंद कर देगा, वो बोलते को यानी को छीन लेगा, ये हाथ बोलेंगे सामने वाले को मुतमईन नहीं कर सकते हो। तो आओ आइए नाम को
जिसमें अनमोल बातें अनमोल चीजों को और बेहतरीन फूलों को आपके सामने रखना चाहता हूं और खुदा से बताना चाहता हूं कि हम मुसलमान क्यों हैं। आज हमारा गैर मुस्लिम भाई मेरा प्यारे वतन हमसे दूर क्यों है, हमारी जुबान से नफरत क्यों करता है, हमारे अखलाक से नफरत क्यों करता है, हमारे मामला से नफरत क्यों करता है, तिजारत से नफरत क्यों करता है, हमारे बोलचाल से नफरत क्यों करता है? नफरत क्यों नहीं करेगा, नफरत क्यों नहीं करेगा? आज का मुसलमान भाई, जुमा का टाइम है 12:50 पर अजान होने का और हम सबको मालूम है कि अजान से पहले जो आएगा फरिश्तों के रजिस्टर में उसका नाम दर्ज होगा, लेकिन 12:50 का टाइम होने के बावजूद भी हम आते हैं 1:00, हम आते हैं 1:10 पर। क्या मुसलमान कभी तरक्की कर सकता? जिस मुसलमान के यहाँ वक्त की पाबंदी ना हो, वक्त की अहमियत ना हो, वो मुसलमान कभी तरक्की नहीं कर सकता, वो कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती है। आज हमारे मुसलमान भाई का हाल यह है। एक गैर मुस्लिम भाई हमसे कहता है, सवाल करता है, शायद यहाँ भी नहीं आलिम साहब, हम मुसलमान को इतनी इज्जत करते थे, हम मुसलमान के साथ मामला करते थे, हम ये समझते थे मुसलमान दुनिया के अंदर सबसे बड़ा अमानतदार होता है, सबसे बड़ा सच्चा होता है, क्योंकि हमने अपने बाप दादा के जमाने में देखा कि जब भी उनके पास पैसा रखा जाता वो जब भी 2 दिन की बात मांगो वही पैसा वही नोट हमें मिलता था। लेकिन आज मुसलमान भाई क्या रखते हैं, 2 दिन के बाद मांगने जाते हैं, वो मुसलमान कहता है कैसा पैसा, तुमने कब पैसा दिया है? अगर दिया है 1 महीने के बाद लेना, वो खर्च हो चुका है। मुसलमान से अगर हम वक्त मांगते हैं, मुसलमान कहता है 10 मिनट रुकिए हम आते हैं, मुसलमान का 10 मिनट 1 घंटे के बाद होता है। अल्लाह अकबर, कौन कीजिए मुसलमान भाइयों, मेरे भाइयों, तरक्की हम कैसे कर सकते हैं? वक्त की पाबंदी नहीं करेंगे तरक्की कभी नहीं हो सकती है। याद रखिए, आज यहूदी कितनी मुल्क है, सिर्फ 1 मुल्क है, चंद यहूदी है, लेकिन आज जो तरक्की क्यों कर रहे हैं? जब उनकी किताबों को लिटरेचर को आप पढ़ेंगे आपको मालूम होगा। आप चले जाइए यहूदियों के ईसाइयों के उस जो है इबादत खाने में, अगर उनका पोप उनका पादरी अगर ये कह देता है कि 12 बजे आपको यहाँ पर पहुंचना है, तो तमाम के तमाम ईसाई 11 बजे उस मिनट पर वो पहुंच जाते हैं। अगर वो लेट पहुंचते हैं उनको इबादत खाने से बाहर कर दिया जाता है। मेरे भाइयों, वक्त की पाबंदी वो करते हैं जिन मुसलमानों को वक्त की पाबंदी करने चाहिए थे। आज वो तमाम की तमाम चीजें तमाम के तमाम उसूल ईसाई और यहूदियों ने लिया है। तरक्की वो करेंगे कि हम करेंगे? मेरे भाइयों, जरा ये बताइए, मुसलमान है, इस्लाम के नाम पर हम जीते हैं, इस्लाम का हमने कलमा पढ़ा है, अल्लाह और उसके रसूल के तमाम फरमान पर अमल करने की हमने एक जो है अहद लिया है, तो याद रखिए अहद को पूरा करना होगा। अगर अहद को पूरा नहीं करेंगे तो याद रखिए दुनिया के अंदर भी जलील होंगे और आखिरत के अंदर भी जलील होंगे। आइए हम देखते हैं, सिर्फ 6 पॉइंट्स बताऊंगा, 6 नुक्ते तो बहुत है, लेकिन सिर्फ 6 नुक्ते बताऊंगा मैं आपको कि हम मुसलमान क्यों हैं। अगर कोई मुसलमान ये जाने, अगर ये जानता है, यकीन रखता है, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो किसी भी गैर मुस्लिम भाई को आराम से आसानी के साथ उसको जवाब दे सकता है। पहला नुक्ता हमारे मुसलमान होने का, हम मुसलमान क्यों हैं, ये पहला नुक्ता। सबसे पहला नुक्ता ये है, इस कायनात की हर चीज मुसलमान है, इस कायनात की हर चीज मुसलमान है। सूरज अल्लाह के हुक्म से तुलुक होता है, चांद अल्लाह के हुक्म से गुरूब होता है, हवाएं अल्लाह की मर्जी से चलती हैं, पानी अल्लाह के हुक्म से नाजिल होता है, और जो रब का हुक्म माने, जो रब की अदात करे, वो क्या होगा? मुसलमान होगा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान करीम उठाइए, सूरह नाख खोलिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, तुसब्बिहु लहु समावातु सब्उ वल अर्दु व मन फीहिन्ना व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही ولكن لا تفقهون تسبيحهم جب قرآن کریم کا مطالعہ کریں گے قرآن کریم کہتا ہے تو سبحوا له السماوات والسبع والارض ومن فيهن ساتوں آسمان ساتوں زمین اور ان کے بیچ میں جو بھی چیزیں ہیں وہ تمام
की तमाम चीजें अल्लाह की तस्बीह बयान कर रही हैं, अल्लाह की हम तो सना बयान कर रही हैं, अल्लाह की तारीफ कर रही हैं। लेकिन मेरे भाइयों गौर कीजिए, ये शरीर पति, ये जानवर हवानात, ये तमाम की तमाम चीजें अल्लाह की तारीफ कर रही हैं, लेकिन वाला किया तो कहो तस्बीह, लेकिन वो तारीफ कैसे करती है, अल्लाह अकबर कैसे बोलती है, सुभान अल्लाह कैसे बोलती है, वो आप समझ नहीं सकते हो। उनके तारीफ करने के अंदाज को आप समझ नहीं सकते हो। अल्लाह ने कहा कि सातों आसमान, सातों जमीन और उनके बीच में जितनी भी चीजें हैं, तमाम की तमाम चीजें अल्लाह की तारीफ कर रही हैं, लेकिन उनके तारीफ करने के अंदाज को आप समझ नहीं सकते हो। और आगे भाई कुरान ने क्या कहा, अलम तअन अल्लाह यस्जुदु लहू मन फिस समावाति व मन फिल अर्ض वश-शम्स والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب। अल्लाह का बुलाने में ने फरमाया, अलम तर अन अल्लाह, क्या तुम नहीं देखते हो, यस्जुदु लहू मन फिस समावाति व अर्ض, कि सातों आसमान और जमीन अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, वश-शम्स सूरज भी अल्लाह को सजदा कर रहा है, والقمر और अमर भी, यानी कमर जिसको चांद कहते हैं, चांद भी अल्लाह को सजदा कर रहा है, والنجوم ये सितारे भी अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, والجبال ये पहाड़ भी अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, والشجر ये पेड़ पौधे भी अल्लाह को सजदा कर रहे हैं, والدواب ये जानवर, ये तमाम के तमाम हैवानात भी अल्लाह को सजदा कर रहे हैं। अल्लाह को अकबर। और कीजिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, ऐ मेरे बंदो जरा गौर करो कायनात के ऊपर, कायनात की हर चीज, ये पेड़ पौधे जानवर हैवानात, ये तमाम की तमाम चीजें, सूरज और चांद, ये सितारे सब अल्लाह को सजदा कर रहे हैं। अल्लाह को जो सजदा करता है, अल्लाह के सामने जो झुकता है, वो कौन है, वो कौन है, मुसलमान है, वो मुसलमान है। और कीजिए, ये तमाम की तमाम चीजें अपने रब पर अल्लाह को सजदा कर रही है। लेकिन आज हमारा क्या हाल है, पांच वक्त की नमाज होती है, अजान होती है, लेकिन हमें तौफीक नहीं होती है कि कम से कम आके अल्लाह के घर में सजदा कर रहे। और कीजिए, हम अफजलुल बशर हैं, हम अशरफुल मखलूकात हैं, मखलूकात में सबसे आला और अफजल हैं, लेकिन आज गौर कीजिए कि चरिंद परिंद हैवानात सब अल्लाह के, अल्लाह को उसके हुक्म पर सजदा कर रही है, लेकिन आज हम क्या कर रहे हैं, बस वक्त मिला, जोहर को टाइम मिला पढ़ लिया, असर को टाइम नहीं मिला, मगरिब को टाइम नहीं मिला छोड़ दिया। याद रखिए, ऐसा नहीं चलेगा, आपको नमाज हर वक्त पढ़नी है, पांचों वक्त पढ़नी है। याद रखिए, अगर नमाज की पाबंदी करेंगे तो दुनिया के अंदर इज्जत मिलेगी और आखिरत के अंदर भी इज्जत मिलेगी। तो मालूम क्या हुआ, पहला नुकता हमारे मुसलमान होने का, कायनात की हर चीज क्या है, मुसलमान है, इसलिए हम मुसलमान हैं। दूसरा नुकता, कायनात के अंदर जितने भी अंबिया इकराम आए, सलातो व तस्लीम आए, आदम अलैहि सलातो व सलाम से लेकर हमारे आकाब के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी अंबिया आए, सबके सब क्या थे, मुसलमान थे। एक बात यहाँ पर बता दो, जब नबी का नाम आए तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लिया कीजिए, नबी पर दरूद व सलाम पढ़ना ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। नबी का नाम आने पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना है ये, तो जितने भी अंबिया आए सबके सब क्या थे, मुसलमान थे। और कीजिए, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान कहता है, मा काना इब्राहीम यहूदियन वला नसरानियन वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ना तो यहूदी थे ना नसरानी थे, बल्कि वो पक्के सच्चे मुसलमान थे। कुरान कहता है मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में, या औबी कुंतुम फाइही तवक्कलु इन कुंतुम मुस्लिमीन। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से कहा, अरे मेरे कौम के लोगों, अगर तुम मोमिन हो, अल्लाह पर भरोसा करो, अगर तूं मुसलमान हो। इसी तरीके से नूह अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से कहा, इन अजरिया इल्ला अल्लाह वो उम्मीद हूं मैं कौन भी है मुस्लिमी, आए मेरे कौम के लोगो, मेरा अजर अल्लाह के पास है और मुझे हुक्म दिया गया है कि मैं अल्लाह का सच्चा और पक्का इस्लाम पर चलने वाला बंदा बन जाऊं। इसी तरीके से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने और याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को नसीहत करते हुए कहा था, बवस्सा बिना इब्राहिम बनी व याकूब या बनी इन्नल्लाह अस्तफा लकुम दीन फला तमूतुन इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ मेरे बेटो, ऐ मेरे औलाद, ऐ मेरे रक्त जिगर, याद रखो तुम्हारे लिए अल्लाह ने दीन इस्लाम को चुन लिया है और
और जब तुम्हारी मौत हो तो इस नाम की आदत भी होनी चाहिए। इसी तरीके से यूसुफ अलैहिस्सलाम का आखिरी वक्त है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ किया था, फातिर السماوات والارض انت ولي في الدنيا والاخره, ऐ जमीन आसमान के पैदा करने वाले तू दुनिया और आखिरत में मेरा सरपरस्त मेरा वली है, लिहाजा जब मेरी मौत हो तो इस नाम की आदत में होनी चाहिए और मुझे नेक लोगों में शुमार कर देना। और कीजिए मेरे भाई, जितने भी अंबिया आए, मैं सिर्फ कुरान से बता रहा हूँ आपको, जितने भी अंबिया आए, अभी और भी बहुत सारे आते हैं, लेकिन वक्त की कमी की वजह से मैं बस शॉर्ट में चलता हूँ। जितने भी अंबिया इस दुनिया के अंदर आए, सबका सब सबके सब का दीन इस्लाम था और इस्लाम पर चलने का हुक्म अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दिया था। लेकिन यहाँ पर रुक करके एक बात को मैं समझा देना चाहता हूँ, अगर आज के दौर में मुसलमान किसे कहेंगे, कोई पूछ ले, अगर ये कहते हो कि सब किसम मुसलमान थे तो सलाम की शरीयत पर अमल करो, यूसुफ अलैहिस्सलाम की शरीयत पर अमल करो, तौरात की शरीयत पर, तौरात की उस किताब पर अमल करो, क्यों नहीं करते हो मेरे भाइयों? आज के दौर में मुसलमान उसे कहां जाएगा, आज के दौर में मुसलमान उसे कहां जाएगा जो शरीयत इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए, जो किताब कुरान की शक्ल में आपको मिली और जो हदीस की शक्ल में आपके कौल और फेल अमल दिए, उस पर अमल करने वाले को मुसलमान कहा जाएगा। उस पर अमल करने वाला को, यानी एक हाथ में कुरान होगा, दूसरे हाथ में मुस्तफा जाना रहमत का फरमान होगा, ये दो चीजों पर अमल करने वाले को क्या कहा जाएगा आज के दौर में? मुसलमान कहा जाएगा। तो मालूम यह हुआ जितने भी अंबिया आए, सबका सब दीन, सबके सबका दीन क्या था? इस्लाम था। सब मुसलमान थे इसलिए हम मुसलमान हैं। तीसरा नुक्ता, इस्लाम ने मुसलमानों की पेशानी को इज्जत बख्शी, इस्लाम ने मुसलमानों की पेशानी को इज्जत बख्शी और कहा ला तसजुदु लिश्शम्सि वला लिल्कमर वसजुदु लिल्लाहि अल्लज़ी खलक़हुन्ना इन कुंतुम इय्याहु ताअबुदून। ऐ मेरे बंदो, तुम सूरज और चांद को सजदा मत करो, तुम सूरज और चांद के सामने अपने अपने सर को मत झुकाओ, बल्कि उस जात के सामने झुकाओ जिसने सूरज और चांद को पैदा किया। गौर कीजिए मेरे भाइयों, ये सूरज और चांद जो आसमान पर बैठे, जब उस आसमान पर बैठे वाली चीज सूरज और चांद का सजदा करना हराम, तो जो लोग मिट्टी के नीचे दफन है उनका सजदा करना जायज कैसे हो सकता है? उनके सामने झुकना जायज कैसे हो सकता है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, हमने तुम्हारी पेशानी को इज्जत बख्शी है, तुम्हारी इस पेशानी को हमने मकाम दिया है, लिहाजा अगर तुम्हें झुकना है तो मेरे सामने झुको, अगर तुम्हें अपना सर दिखाना है तो आलमीन के सामने झुकाओ। क्यों? अल्लाह के सामने झुकाने से पेशानी को इज्जत मिलती है, पेशानी को मकाम मिलता है, और अल्लाह के सामने झुकना झुक करके हम किसी और के सामने झुके तो क्या मिलेगा? इज्जत मिलेगी नहीं, जिज्जत मिलेगी। क्यों? कुरान ने कहा, कुरान कह रहा है मेरे भाइयों, आपके पास भी कुरान मौजूद है, घर पर मुताला कर सकते हैं कि अल्लाह के सामने झुकने से इज्जत मिलती है, अल्लाह को छोड़कर किसी और के सामने झुकने से क्या मिलता है? उसका फैसला आपको करना है। तो मालूम यह हुआ हम मुसलमान इसलिए कि अल्लाह ने इस्लाम में हमारी पेशानी को इज्जत बख्शी। चौथी वजह, चौथा रीजन हमारे मुसलमान होने का, इस्लाम बिल्कुल आसान दीन है, इसमें कोई न तंगी है न कोई बंदिश है, इस्लाम में तिजारत करने से नहीं रोका, इस्लाम में अपने कारोबार को फैलाने से नहीं रोका, बल्कि इस्लाम ने कहा ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों को उसकी ताकत से ज्यादा किसी का मुकल्लफ नहीं बनाता। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्र, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने बंदों के साथ आसानी चाहता है, उसके साथ तंगी नहीं चाहता, अल्लाह अपने बंदे को परेशान होता हुआ देखना नहीं चाहता। रब्बुल आलमीन ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिय लिस्सलाह, ऐ मेरे ईमान वालों बंदो, जब नमाज के लिए तुम्हें पुकारा जाए आओ तो नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ने के बाद अल्लाह की दिन दिन रोजी को हासिल करने के लिए, हलाल कमाई धन कमाने के लिए, तिजारत को फैलाने के लिए जमीन में फैल जाओ। लेकिन याद रखो, जब हय्या अलैहिस्सलाम की आवाज तुम्हारे कान से टकराए, हय्या अल-फलाह की आवाज जब तुम्हारे कान से टकराए, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम की आवाज जब तुम्हारे कान से टकराए, तो अल्लाह के घर में आ जाना, रब्बुल आलमीन के सामने झुक करके रब्बुल आलमीन से कहना, ऐ रब्बुल आलमीन, कहता है कि जब मैं नमाज पढ़ूंगा और नमाज
तेरे जमीन में फैला हुआ तो तू रोजी देगा, तू रोजी में बरकत देगा, तेरा रब में बरकत देगा। रब्बुल आलमीन आज मैं तेरे वादे के मुताबिक आज तेरे घर में आया हूँ और मैंने वादा कर लिया है, अहद कर लिया है कि आज से मैं नमाज नहीं छोड़ूंगा, ज्यादा मेरे कारोबार में बरकत दे। रब्बुल आलमीन और कीजिए मेरे भाइयों, नमाज भी पढ़िए और अल्लाह की दी हुई रोजी को तलाश में भी अल्लाह ने मना नहीं किया है। चुनांचे इस्लाम ने नमाज का हुक्म दिया और नमाज के लिए वजू गुस्ल और क़याम को वाजिब करार दिया, लेकिन इस्लाम ने कहा कि अगर कोई आदमी ऐसी जगह पर मौजूद है जहां पर उसे पानी नहीं मिल रहा है, या कोई मेरा भाई या कोई मेरा बंदा मरीज है और उस फर्ज में पानी लगने से बीमारी बढ़ने का खतरा है, तो इस्लाम ने कहा अगर बीमारी बढ़ने का खदशा है लेकिन अगर कोई भाई सफा में, अगर कोई भाई अल्लाह का बंदा या बंदी बीमार है तो रोजा तोड़ दे और जितना रोजा टूटाए ईद के बाद उसको मुकम्मल कर दे। चुनांचे इस्लाम ने कहा, इस्लाम ने हमें वो तमाम अहकाम दिए और कहा कि अगर कहीं परेशानी होती है, अगर कहीं पर आप जा रहे हैं, भूख लगी है, भूख की शिद्दत है, जान चढ़ने का खतरा है, तो आप हराम चीज को भी खाकर अपनी जान बचा सकते हैं। और कहिए मेरे भाई, इस्लाम कितना आसान दिन है। आज इस्लाम को लोगों ने मुश्किल बना दिया है, इस्लाम को इतना मुश्किल बना दिया है कि आज लहरों के यहाँ बिरादरान वतन के यहाँ ये बात समझी जाती है, इस्लाम पर चलना ये बहुत बड़ा जिहाद का काम नहीं, इस्लाम आसान दीन है। मेरे भाइयों, 14 रुकना क्या है? इस्लाम आसान दीन है, इस्लाम मुसलमान है। 5वां रुकना इस्लाम के अंदर, इस्लाम के हर कानून में एतदाल और तवाज़ुन है। इस्लाम ने नमाज का हुक्म तो दिया, लेकिन इस्लाम ने कहा किसी बंदे के लिए जायज नहीं कि वो मुसल्ला लेकर के खानकाह में चले जाए और बयाबान में कुटिया बनाकर अल्लाह अल्लाह सुबह शाम करता रहे, बीबी के हक को अदा न करे, मेहमान की मेहमान नवाजी न करे और रात के हक को अदा न करे। नहीं, इस्लाम ने कहा नमाज भी पढ़नी है, मेहमान की मेहमान नवाजी भी करनी है, नमाज भी पढ़नी है और तुम्हें बीबी का हक अदा करना है, नमाज भी पढ़नी है और रात का हक अदा करना है, नमाज भी पढ़नी है, समाज वालों का हक अदा करना है। इस्लाम के हर कानून में क्या है? एतदाल और तवाज़ुन है। इस्लाम ने सबका खैरात करने का हुक्म दिया, लेकिन कहा कि पूरा का पूरा पैसा अल्लाह के रास्ते में खर्च मत करो, बल्कि आधा खर्च करो, आधा रख लो, क्योंकि तुम्हारे पास बाल बच्चे भी हैं, उनका भी हक अदा करना है। इस्लाम ने नफल रोजा रखने का हुक्म दिया, लेकिन कहा मुसलसल तुम्हें रोजा नहीं रखना है, डेली रोजा नहीं रखना है। अगर रोजा रखोगे तो तुम्हारे ऊपर कमजोरी आ जाएगी। अगर रोजा तुम्हें रखना है, एक दिन छोड़ो, दो दिन छोड़ो, तीन दिन, तीसरे दिन रखो, इस तरह तुम्हें एक बार एक साथ ही रोजा रखना है। इस्लाम के हर कानून में एतदाल और तवाज़ुन है। आखिरी नुक्ता जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो अहम नुक्ता है, इस्लाम हम मुसलमान क्यों है? हम मुसलमान इसलिए है कि इस्लाम के अंदर हर एक के हुकूक को बताया गया है। इस्लाम ने कहा अगर माँ बाप है तो माँ बाप के साथ अच्छा सुलूक करो, माँ बाप के साथ कोई गलत काम ना करो, माँ बाप को हो जाए प्यार से बात करो, उनके लिए दुआ करो, बेहमोहा कमाओ, बयान समीरा। इस्लाम ने कहा जिस समाज में रहते हो समाज वालों के हुकूक को अदा करो। अगर आप रास्ते चल रहे हो, रास्ते में कोई गलाजत है, कोई गंदगी है, आप उसको साफ कर दो, ये भी सदका में शुमार होगा। इस्लाम ने कहा अगर आप चल रहे हो एक दूसरे को सलाम करो, सलाम करने से मोहब्बत होती है। इस्लाम ने कहा अगर किसी देवा की लड़की की शादी हो रही है, अगर गरीब है आप उसमें तारुफ करके शादी करा दो, ये भी सदका में शुमार होगा। इस्लाम ने कहा अगर कोई परेशान है उनकी परेशानी को दूर करने में आप साथ दो, अल्लाह तुम्हारी परेशानी को दुनिया के अंदर भी दूर करेगा, आखिरत के अंदर भी दूर करेगा। अगर कोई बिल्ली प्यासी लग रही है, अगर कोई कुत्ता प्यासा नजर आ रहा है, अगर तुम उसको पानी पिला देते हो तो उसमें पानी पिलाने की वजह से, उसके प्यास को बुझाने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारी जन्नत को जन्नत में दाखिल करेगा। अगर कोई इंसान कोई औरत बिल्ली को भूखा मार मार कर तड़पा कर जब मार देती है तो इमाम खाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
وسلم نے فرمایا کہ وہ عورت والے جو وہ عمر جہنمی بھی ہے جو کسی جانور کو تپا تپا کر مار دیتے ہیں. تو غور کیجیے اسلام جو جانور کے تعلق سے اتنا حساس ہے, اتنا فکر کرتا ہے اور اس کے تعلق سے حسن سلوک کرنے کی تعلیم دیتا ہے, تو کسی مسلمان کو یا کسی انسان کے ساتھ ظلم و زیادتی کرنے کی تعلیم کیسے دے سکتا ہے؟ اور مجھے میرے بھائی بہت پوائنٹ کی بات بتا رہا ہوں, ایک اسلام جب جانور کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ بلی کو اگر تم چڑھا کے مارو گے, پیاسے مارو گے, تو اللہ تمہارے تمام نیکیوں کو ضائع کر کے تم جہنم میں ڈال دے گا. اور ایک کتا اگر پیاسا ہے, اگر تم نے اس کی پیاس کو بجھانے کے لیے پانی پلا دیا, اللہ تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر کے جنت میں داخل کرے گا. اور یہ کتنا بڑا مقام ہے, اسلام نے کتنی بڑی کتنا بڑا قرض دیا ہے انسانیت کا کہ جب انسان جب اسلام جانور کے ساتھ بدسلوکی بھی کرنے کی تعلیم نہیں دے سکتا تو انسانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کرنے کی تعلیم دے سکتا کیا؟ نہیں دے سکتا ہے. لیکن افسوس کی بات ہے آج جانوروں سے محبت کرتے ہیں اور انسانوں سے ہم اور آپ نفرت کرتے ہیں. انسانوں سے نفرت کرتے ہیں, انسان ہمارا بھائی کی ترقی کرتا ہے اس کو ذلیل کرنے کے لیے جو بھی کچھ ہو جائے, طاقت کی, قوت کی, سماج کی, معاشرے کی, سیاست کی, ہر طاقت کو ہم لگانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن یاد رکھو میرے بھائیو, ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی ہے. وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء, اللہ جسے عزت دینا چاہے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا اور جسے ذلیل کرنا چاہے اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا. میرے بھائیو پوری دنیا مل کر کے اگر آپ کو ذلیل کرنا چاہے, لیکن اگر رب چاہتا ہے کہ آپ کو عزت ملے تو رب العالمین اکیلا آپ کو عزت دینے کے لیے کافی ہے کہ نہیں؟ یہ عقیدہ رکھیے, مضبوط کیجیے, اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیے. ہم مسلمان اس لیے ہیں کہ رب العالمین نے ہمیں سکھایا کہ آپ کے زبان سے, آپ کے ہاتھ سے, آپ کے پیر سے, آپ کے اخلاق سے, آپ کے عادات سے کسی کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے, چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم ہو. سب کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے, بہترین سلوک کرنا ہے, اپنے اخلاق کو اعلیٰ رکھنا ہے, زبان کو پیاری رکھنا ہے, ہاتھ کو روک کر رکھنا ہے, پیر کو کنٹرول میں رکھنا ہے, زبان پر کنٹرول رکھنی ہے. اگر یہ کرتے ہیں تو انشاءاللہ وہ عزیز کوئی بھی دور نہیں, مسلمانوں کو عزت ملے گی اور برادران وطن ہم سے قریب ہو جائیں, ہم سے قریب ہو جائیں گے انشاءاللہ وہ عزیز. لہٰذا میرے بھائیوں وقت اب ہدایت نہیں دیتا کہ اور کچھ بات کرو, لہٰذا میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کے گناہوں کو معاف فرما دے, ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دے. اے اللہ سب سے پہلے میں اپنے لیے, میں بہت بڑا گنہگار ہوں, بہت بڑا خطہ کار ہوں, اے اللہ تو مجھے معاف کر دے. اے اللہ ہم تمام بھائیوں کے لیے دعا کرتے ہیں, ماں اور بہنوں کے لیے دعا کرتے ہیں, اے اللہ ہم سب کے خطاؤں کو معاف فرما. اے اللہ ہمیں اسلام کو بہترین انداز میں پیش کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں باخلاق بنا دے, باکردار بنا دے, باعزت بنا دے. اسلام نے جو تعلیم دی ہے کہ جانوروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا ہے تو انسان کے ساتھ اور اچھا سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما دے. رب العالمین اس غیبی نگر کے اندر امن و شانتی قائم فرما دے. رب العالمین اس غیبی نگر کے ہر گھر میں توحید کی روشنی کو عام کر دے. رب العالمین ہندوستان کے اندر امن و شانتی قائم کر دے. یہ ہندوستان ہمارا وطن ہے, ہمارا وطن ہے, اسے ہمیں بہت محبت ہے, ہم اس کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں. رب العالمین وطن سے محبت کرنا بھی ایک اہم چیز ہے. رب العالمین ہمارے وطن کو نظر بس سے محفوظ کر لینا. رب العالمین ہمارے وطن عزیز کو کے اندر امن شانتی قائم کر دے. رب العالمین میں تجھ سے خاص دعا کرتا ہوں اس منبر رسول سے کھڑے ہو کر ہم سب کو مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما, اور تمام مسئلے کے اختلافات کو چھوڑ کر کے ایک انسان ہونے کے ناطے, ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم سب کو ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین ہم میں سے جو مریض ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما, جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے قبر کو نور سے منور کر دے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما دے. رب العالمین ہمارے جو بھائی اس مسجد کو آباد کرنے کے لیے جس طرح کا بھی وہ قربانی پیش کر رہے ہیں اس کو قبول فرما لے. رب العالمین وہ اقرار
اخلاص کے ساتھ اتنی جدائیت کے ساتھ اسے اس مقصد کے لیے کہ ہمیں دنیا کے اندر دو دن کی زندگی گزارنی ہے, مرنے کے بعد پھر تیرے پاس آنا ہے. اے اللہ تو اس زندگی کو قبول فرما لے اور قبر کی پریشانیوں کو دور کرنا تو آسان کر دے, اور ہمارے ان نوجوانوں کو اے اللہ قرآن و سنت سے جڑنے کی تو بھرنا فرما. آمین یا رب العالمین, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.